नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा। आप देख रहे हैं मेडिसिन किंग। तो फ्रेंड, एक रिव्यू लेकर आया हूं जो कि लोकल फ्रेंड्स के लिए हैं, जो लोकल एमपी में रहते हैं, मध्य प्रदेश में रहते हैं, उनके लिए है। शायद ही आपको ये बाहर अवेलेबल हो, जैसे कि आप दिल्ली वगैरह में शायद भी मिल सकते हैं, तो मैं बता दूं पहले ही। और एक जेनरिक प्रोडक्ट है, पर इसका रिजल्ट फ्रेंड मैं बता दूं बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो आप देख सकते हैं, जेफ इसका नाम है। और इसकी पूरी जानकारी लेने वाले हैं हम, कौन सी एमआरपी है, कौन कौन से काम आती है। तो वीडियो के अंत तक बनिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में दबाएं बेल आइकन, क्योंकि आने वाली वीडियो का नया अपडेट आपको मिल सके। तो वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं, जेफ एंटी कफ टैबलेट है ये, इसका नाम जेफ है। और इसकी कंपनी है भाइयों दैनिश हेल्थ केयर, जो कि है दैनिश हेल्थ केयर उज्जैन की। उज्जैन जो कि एमपी में पड़ता है। तो उज्जैन में ये पाई जाती है और शेड्यूल एच में आती है। तो आइए इसके एमआरपी के बारे में बात करें तो एमआरपी 10 रुपये भाइयों, बहुत ही सस्ता है। 10 रुपये एमआरपी है, 20 गोलियों की पैकिंग, और क्या चाहिए आपको। और एंटी कफ है, जिस प्रकार की खांसी हो, किसी प्रकार की, उसमें हर एक खांसी में यूज़ आ जाती है। तो इसके कंटेंट है एफेड्रिन एन एच ब्रोमेक्सिन HCl क्लोरोफेनामिन मेलेट टेबलेट। जिसमें क्लोरफेनामिन भी है, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट है भाई उसका। बता दो, एंटी कफ के लिए इसको यूज़ में ला सकते हैं आप। तो इसके और यूजेस बताऊं, जैसे कि काली खांसी या खांसी आना, कफ आता है, जिन पेशेंट को बार बार कफ आता है, यहाँ पर लिखा हो काउच रिलीफ। तो जिसको छाती में कफ जम जाता है, खांसी आती है बार बार, तो उस कंडीशन में इसको दे सकते हैं। तो किसी प्रकार की खांसी हो या जुखाम हो, जिनको रनिंग नोज़ होता है, तो कोल्ड वाली टैबलेट के आप साथ इस टैबलेट का यूज़ करें, तो आपकी खांसी और सर्दी बिल्कुल ही जड़ से ठीक हो जाएगी। तो फिर उन्हें बता दूँ, आप सुबह शाम इस टैबलेट का यूज़ करें, मैक्सिमम 3 डेज़ से 4 डेज़ तक। और इसके साथ कोई एंटीबायोटिक या कोल्ड वाली टैबलेट लें। अगर आपको जुकाम है तो जुकाम वाली ले सकते हैं। अगर आपको गले में दर्द है तो उसके साथ भी ले सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा सभी में काम करती है, जैसे टॉन्सिल्स में रिलीफ़ करती है, ये खांसी में रिलीफ़ करती है। और आपको किसी प्रकार की खांसी है तो उसमें भी बहुत ही अच्छा काम करती है। तो फ्रेंड, बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है इस जेफ टैबलेट का। और आपको ईज़िली एमपी में तो कहीं भी मिल जाएगी भाइयों, बता दूँ, बाहर भी मिल सकती है। बाकी मैं नॉलेज बता रहा हूँ आपको। अगर आपको नहीं मिलती तो इसका कंटेंट मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए। तो इसी प्रकार की कंटेंट पढ़ के आप कोई और टैबलेट भी ले सकते हैं, नेट पे भी सर्च कर सकते हैं, अगर अभी मेरे नॉलेज में नहीं है। बाकी मैं अगली वीडियो में बताऊँगा आपको। तो फ्रेंड, वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। धन्यवाद।